बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमाज और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल इमाज स्टार फूड सीक्रेट्स। आज मैं आप लोग के लिए एक जुशांदे की रेसिपी लेके हाजिर हो चुका हूं। कावा भी आप लोग कह सकते हैं जनाब। अब हमारी रेसिपियां हम इसको अपने से टाइटल देंगे, अपने से नाम देंगे। जुशांदा कहें, कावा कहें। आप लोग के गले में खराश होती है, बुखार हो जाता है, पेट में कब्ज है, आज आपकी सारी बीमारियों का हल। आप लोग कॉन्स्टिपेशन है, आप जब आप लोग का गले में स्वेलिंग होती है तो आप लोग खांसी आना स्टार्ट होती है, सूखी खांसी आप लोग कर करके अंदर आप लोग के गले में थ्रोट इन्फेक्शन हो जाता है। आपको थ्रोट इन्फेक्शन हो जाता है। थ्रोट इन्फेक्शन होता है कि टोंसल इफेक्ट हो जाते हैं। टोंसल्स आप लोग के इफेक्ट होते हैं, टोंसल्स में स्वेलिंग हो जाती है, उसकी वजह से गले में खराशी होती है, उसकी वजह से खांसी आती है। आप लोगों को ज्यादा खांसी करने की वजह से अंदर जख्म हो जाते हैं जो बहुत ज्यादा दर्द करते हैं। जब आप लोग कोई चीज भी खाते पीते हैं तो बहुत ज्यादा आपको पेन होती है। उसके बाद जो थर्ड स्टेज पे आने के बाद हमें फीवर हो जाता है, यानी कि बुखार। इन्हीं सब चीजों का हल लेके मैं हाजिर हो चुका हूँ। वीडियो एंड तक देखनी है, मैं आपको बेनिफिट्स बहुत ज्यादा बताऊंगा वीडियो के अंदर भी। टाइम वेस्ट किए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले खूबसूरत सा आप लोगों ने सॉस पैन ले लेना है। जिस कप में आप लोगों ने सर्व करना है, आप लोगों ने वो वाला कप लेना है। भला कितना, मैं आपको बताता हूँ। 1 और हाफ, 1.5 कप हमने पानी का ले लेना है। नंबर 1 पानी हो गया। पानी को हमने इतना पकाना है ताकि ये 1 कप रह जाए। ये है मेरे पास तेजपात। तेजपात देख सकते हैं आप लोग, सबके घरों में मौजूद होते हैं। इनके फायदे बहुत हैं, बहुत इसके बेनिफिट्स हैं। दिल के मराज के लिए बहुत अच्छे तेजपात हैं। उसके बाद जिनको कॉन्स्टिपेशन है उनके लिए बहुत अच्छी है। अंदर आंतड़ियां आप लोगों की सूजन है उनके लिए बहुत अच्छी है। और जिन मेरे बहन भाइयों को ये कान हो जाता है और उनके लिए बहुत अच्छी चीज है, वो ये कावा जरूर ट्राई कीजिएगा। सबसे पहले इसमें मैं डाल दूंगा 2 तेजपात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मेरे पास लेमन है, एक लेमन है जिसके मैंने 4 टुकड़े कर लिए हैं, डाल देंगे। लेमन में विटामिन सी बहुत ज्यादा होता है और इनको मैंने छिलकों के समेत डाला है धो के। और ये ना समझे छिलकों में कुछ नहीं होता है, छिलकों में भी विटामिन सी होता है। अब यहाँ पे मेरे पास है जिंजर, 1 इंच का टुकड़ा है, उसके 3 पीसीस करके डाल देंगे हम लोग। विटामिन सी के एक और बहुत अच्छा बेनिफिट, आपकी स्किन को बहुत खूबसूरत बनाएगा ये। चलिए जी, यहाँ पे फ्लेम चला दी है मैंने। अब इसमें कौन सी चीज जाने वाली है? हल्दी। देख सकते हैं आप लोग, हल्दी एंटीसेप्टिक होती है, बहुत इसके बेनिफिट्स हैं। 1 टीस्पून। अब इसमें आप लोग मीठे के लिए क्या डाल सकते हैं? आप लोग इसमें डाल सकते हैं शक्कर, चीनी है तो वो भी डाल सकते हैं, शहद है तो सुबहान अल्लाह, जितनी आपको शक्कर पसंद है। मैं 2 चम्मच डाल दूंगा। 2 मिनट के लिए इसको अच्छे से बॉईल कर देंगे लिड दे के। इसको बॉईल आ रहा है। जो मैंने इसमें लेमन डाला है वो आप लोगों ने बिल्कुल भी मिस नहीं करना। लेमन इसमें बहुत जरूरी जाएगा क्योंकि लेमन विटामिन सी इसमें बहुत वाफर मिकदार में होता है। और विटामिन सी काम क्या करता है? हमारे कुव्वते मदाफ को बढ़ा देता है, हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। और यहाँ पे बहुत अच्छे से इसको बॉईल आ रहे हैं, आने देंगे हम इसको बॉईल ऐसे ही 2 मिनट तक। चले जी, यहाँ पे देख सकते हैं इसको बॉयल आ रहा है। इसी दौरान आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, जल्दी से बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दिएगा। मेरी आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता है। इसमें जिंजर डाला है मैंने, वो एक तो हमारे खून को साफ करेगा और हमारा जो वेट बढ़ गया उसको कम करेगा। पकते हुए 2 मिनट हो चुके हैं, देख सकते हैं कितना अच्छे से बॉयल हो चुका है। अब हम अपनी फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको कर लेंगे सर्व। यहाँ पे चलो जी, हम पे इसको डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए जी, पक पक के 1 कप रह गया। आप लोगों ने ये तेजपात वगैरह नहीं डालना है अंदर, इसको स्टेन करके आप लोगों ने इसको इस तरह पीना है। अब आपने इसको पीना कैसे है मैं आपको बताता चलूं। आप लोग इसको खाने के बाद पी सकते हैं एज अ चाय।
दिन में एक मरतबा तो जरूर इसको पिए, और इसको पीने के बाद इंशाल्लाह आप चाको चबंद हो जाएंगे। आप पीने के बाद आपका बलगम खत्म होगी, जमी हुई बलगम, खांसी दूर होगी, नजला दूर होगा, बुखार भी दूर हो जाएगा और आपके गले को राहत मिलेगी। उम्मीद करता हूँ आपको आज की रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। मिलता हूँ नेक्स्ट यूनिक रेसिपीज के साथ, रेमेडीज के साथ। तब तक दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।